चिड़िया के बच्चे चार, घर से निकले पंख पसार। एक चिड़िया के बच्चे चार, घर से निकले पंख पसार। पूरब से पश्चिम को जाए, उत्तर से दक्षिण को जाए। पूरब से पश्चिम को जाए, उत्तर से दक्षिण को जाए। घूम घाम जब घर को जाए, मम्मी को एक बात सुनाए।